पब्लिक देखा था नंबरियो देखा दिया भैया लोगत नहीं होगा लोगत देखिए आ गया चलिए देखिए कुत्ते सब भोगते हैं फिर वैसे ये गिरो भैया हाय गाइस, आप लोग कैसे उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे हैं। चलिए आप लोग बता दें, मैं चला यहाँ हावड़ा ब्रिज अभी हम लोग एक छोटा सा वीडियो शूट कर रहा था, आप लोग देख सकते हैं। देख कर वीडियो कर रहा था मेरा दोस्त का छोटा फ़ोन, देखिए स्मार्टफोन था इधर में, ये अभी डैमेज हो गया है वीडियो बनाने के चक्कर में गाइस देख सकते हैं आप पूरा कितना महंगा का फ़ोन था। आप देख सकते हैं पूरा डैमेज हो गया, बहुत बड़ा हो गया। इधर में हम लोग आया था वीडियो शूट करने के लिए, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए हम लोग दिखाते हैं और बहुत अच्छा जगह नंबर के करेंगे, बाकी नेक्स्ट तक वीडियो के बने रहिएगा। फाइनली गाइस हम लोग चला आया बड़ा ब्रिज पे। अब देखिए इधर पे हम लोग पहुंचने वाले हैं। इधर देखिए काफ़ी बहुत बड़ा पुल है, वो भी बिना पाया क्या आप देख सकते हैं खुद। वीडियो का लास्ट तक बने रहिएगा गाइस, देखिए एक खूबसूरत नज़ारा। हाय दोस्तों, ये देखिए हावड़ा ब्रिज का सबसे पूरा इंडिया के नंबर 1 पर आता है हावड़ा ब्रिज। ये पाइप पर खड़ा हुआ है और मैं वीडियो शूट कर रहा था, मेरा फ़ोन टूट गया। ये भैया इतना दूर से हैं, मेरा पूरा घर यहीं पे है। और ये हाँ, ये देखिए ये वीडियो बनाते समय मेरे को चोट लग गया, इतना हार्ड लगा है। आप लोग को एंजॉय के लिए हम लोग क्या क्या करते हैं, बट आप लोग ना लाइक करते हैं ना सब्सक्राइब करते हैं। हम लोग कितना काफ़ी इधर में नीचे पर ये घर में देवी देवता लोग कौन लोगों के भरोसे अगर ये मोबाइल अगर 4 लोगों में आ जा तो भैया यही वीडियो हुआ तो वायरल कर रहे हो। जीवन भर आभारी करते हो भोलेनाथ, अगर भोलेनाथ से प्यार करा तो तो भैया वायरल करो। बाय बाय, लव यू, थैंक यू। आप लोग कॉमेडी वीडियो गाइस आप लोग देख सकते हैं हम लोग चल रहे हैं अभी पान पत्ता लेनी है। अभी आए आप लोग के सामने दिखाने वाले हैं कार्यक्रम होगा, बहुत अच्छा वीडियो करने वाले हैं, बने रहिएगा लास्ट तक। अब सोचिए 50 पान के पत्ता है, बहुत काफ़ी इधर महंगा मिल रहा था। मैंने लिया भी के चक्कर में इतना पैसा लॉस कर रहे हैं, बट आप अभी तक 2000 रुपये में खर्च कर पैसा नहीं है। सुबह से भी चल रहा हूँ, देख रहा हूँ गाइस। आगे तक आप लोग वीडियो से बने रहिएगा, लाइक करिए और सपोर्ट करिए, करते रहिए, आगे बढ़ाइए। यही हमारा हमारे मौसा भी ला गई वो जो पहचान पता नहीं कहाँ मार रहेगा। करिए कौन गाना ले लेगा हमारा वाला हम लेके गए हमारा शिक्षा लोग यही हमारा पुल है ना, हमारा पुल है भाई। कितना मीटर दूर है? थोड़ा दूर और है। चलिए गाइस हम लोग चलते हैं, थोड़ा दूर दिखते हैं आगे तक क्या लोकेशन है, उधर का कितना अच्छा लोकेशन है गाइस। इसको इधर जो वही बात है। फाइनली गाइस हम लोग बता दूं कि वो हावड़ा ब्रिज से आगे हम लोग चला है इधर मार्केट में। देखिए मेरा दोस्त का फ़ोन अभी डैमेज हो गया है, फ़ोन की दुकान पे है, वीडियो शूट कर रहे थे गाइस। उसको फ़ोन में देखिए अब दोस्त रिपेयरिंग करने के लिए दिए हैं हम लोग। उसके बाद देखिए फ़ोन रिपेयरिंग हो जाता है तो फिर जाएंगे अभी चिड़ियाघर तक गाइस। आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अभी देखिए मैं कोलकाता के जाने वाला हूँ, चिड़ियाघर कोलकाता के साइड में है। अभी
मैं हावड़ा ब्रिज के पास में हूँ। देखिए इधर का लोकेशन बहुत अच्छा क्वालिटी पुरानी बिल्डिंग लगा है आपको। गाइस चलिए मैं बता दूँ, अभी मार्केट में जा रहे हैं हम लोग, वो मैक्सी लेने के लिए। अभी वीडियो शूटिंग होगा गाइस, आप देख सकते हैं बहुत काफ़ी क्वालिटी इधर में गाइस देख सकते हैं आप लोग। वीडियो के में बने रहिएगा वास्तव। हाँ गाइस फाइनली हम लोग कपड़े के दुकान पे चले हैं, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग ले रहे हैं अभी मैक्सी। इसके बाद में आगे कार्यक्रम होगा, आप देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक बनी रहिएगा आप लोग। फाइनली गाइस अभी हम ये जो वीडियो बनेगा वो फाड़ू वीडियो बनेगा, धांसू बनेगा वीडियो की बहुत काफ़ी। अभी हम लोग मार्केटिंग कर रहे हैं लेने के बाद। उसके बाद हम लोग यूपी से आए हैं और कलकत्ता में वीडियो शूट करने के लिए आप लोग इतना दूर से हम लोग पर्सनल इसके लिए हम लोग आए हैं। आप लोग के लिए कितना हम लोग रिक्स उठा रहे हैं। चलिए गाइस तब तक चलिए भी देखिए गाइस, हम लोग मैक्सी ले लिए आप लोग। अब चलेंगे इसके बाद नेक्स्ट अगला प्रोग्राम जो होगा वीडियो में बने रहिएगा गाइस। आपको बहुत बड़ा अच्छा जानवर दिखाने वाला है जो आप कभी ज़िंदगी में नहीं देखे होंगे बट ये चिड़िया जो घर है ना यहाँ का कोलकाता के बहुत बड़ा चिड़ियाघर है। चलिए गाइस ठीक है। हाय गाइस देखिए हम लोग फाइनली पहुंचने वाले हैं चिड़ियाघर में। अभी 5 मिनट और टाइम लगेगा, पहुंच जाएंगे। अभी पैसा हमारे पास ख़त्म हो गया, सुबह से 3000 तक ख़त्म कर दिए हम लोग। इतना मतलब जिधर हम लोग वीडियो किया उधर में पैसा ही लगा खर्च। आपको जाने हैं लास्ट में तो हम अकेले लोगों के छोटे भाई। अब देखिए पैसा नहीं है, इसकी वजह से हम लोग पैदल जा रहे हैं। 5 मिनट टाइम लगेगा गाइस, थोड़ा टाइम के बाद तो हम लोग पहुँच जाएंगे। अरे हाय देखो रमिया छोड़ाई तेरा पानी जैसे चुए महुआ राजा चुए मोर जवानी। चलिए गाइस हम लोग यही गाना चाहते हैं वायरल हो जाए तो आप ही शूट करेंगे वीडियो। अभी वीडियो इसी पे शूट होने वाला है। अगर चाहते लोग नहीं सर ये तो पहले चोली दिखा दो भैया। अगर चाहते लोग नहीं सर कहाँ गए लोग नहीं बताया। चलिए गाइस देखिए अभी नहीं दिखाओ चल भैया देखा जरूरी बा भैया। हमने के जिंदगी बनाए पता चल जाइए लोग खाते आप लोग का सपोर्ट होगा तो हम लोग देखिए हम लोग का देखिए फाइनली गाइस हम लोग पहुँच जाए हैं चिड़ियाघर पे। आप मैं आप लोग को दिखाता हूँ गाइस। देखिए गाइस हम लोग चले आए हैं फाइनली चिड़ियाघर। देखिए भैया जा रहे हैं टिकट बताने। देख रहे हैं आप लोग हमारे अभिनव चौहान भैया जा रहे हैं टिकट कटाने, लाइन में लगे हैं, देख सकते हैं आप लोग। फाइनली गाइस हम लोग चिड़िया के घर में चले आए हैं, लेकिन एक थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है कि अभी क्या मैं आप लोग जो सामान लेके आए थे हम लोग गाइस, वो जो सामान हम लोग लगता है वीडियो शूट करने के लिए वो सामान धर रहे हैं, जब्त कर रहे हैं, क्योंकि कह रहे हैं अंदर वीडियो अलाउ नहीं है बनाना। अब हम लोग इतना परेशान हुए, अब क्या करें सोच रहे हैं। टिकट तो कट गया है, एक टिकट के 50 रुपया लगा है, 3 टिकट 150 रुपया लगा है। काश आप लोग की दया से कोई भी वीडियो हम लोग चिड़ियाघर में बनाए और वायरल हो जाए तो ये अखरेगा नहीं। आप लोग से यही विनती है। टिकट ले लिया था गाइस, आप लोग जानते हैं, इसलिए अब फिर मजबूरी हम लोग अंदर जाना पड़ा और उधर सब हम लोग का टोस उधर रख दिया है। चलिए गाइस मैं हम लोग चलते हैं अंदर तक, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए बड़ा लोकल में देख रहे हैं, मैं आपको ओरिजिनल में दिखाने वाला हूँ। रियल में हाथी कहाँ पे है अब चाहते थे। हाँ तो अंदर जाना अलाउ रहेगा तो फोटो खिंचाया जाएगा। हाँ हो भैया लोग। हाँ भाई चलिए हम लोग चल दिए फाइनली अंदर की तरफ, देखते हैं क्या होता है अंदर में। बहुत बता दीजिएगा जो नई जानवर देखे वो हम लोग दिखाने वाले हैं। अभी बड़ा बड़ा जानवर दिखने के लिए मिलेगा आप लोग, टाइगर, हाथी, आप लोग जो देखे नहीं है, मगरमच्छ, हर एक चीज आपको, अजगर सांप, अरे बाप रे, आप लोग हमारे साथ वीडियो में जुड़े रहिए, ऐसे ही प्यार आशीर्वाद दुलार दीजिए। देखो भाई
चलिए गाइस, देख सकते हैं उधर में कौन सा जानवर पहचान के आप खुद लोग बता सकते हैं गाइस कि कौन सा जानवर है। जेब्रा जेब्रा पहचानिए खुद, देखिए देखिए। अरे ई का भाई ऐसे हार्ड हार्ड मेरे सपोर्ट करता हूँ तो ऐसे हार्ड हार्ड वीडियो देखे तो जानवर ही का बनूँ। देखिए गाइस, अब तो रियल में आप लोग को दिखा रहे हैं तो सर क्या बोलती ये कौन सा गाइस है, कौन सा जानवर है? यहाँ पे लिखा हुआ है। नाम तो पता नहीं है गाइस, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग खुद पढ़ के आप लोग समझ सकते हैं कौन सा जानवर है गाइस। मुझे तो मालूम नहीं, मैं इंग्लिश पढ़ने नहीं आता। देखा नहीं गाइस। अभी देख सकते हैं वो पास, आप खुद भी देख सकते हैं पास से, तुम ही मार दीजिए ना। देख सकते हैं गाइस कौन सा जानवर है। बैठ जाओ थोड़ा इधर। ये देखिए यहाँ बैठा हुआ है। हाँ पलटा हुआ है, पलटा हुआ है। अरे भाग्य साला आवाज आएगी। हाँ गाइस देखिए आप, सही कौन सा पक्षी आप खुद देखिए, बांग। देख सकते हैं कितना काफी खूबसूरत है। मौसम में का हो आ जाओ मौसा। आप लोग देख सकते हैं 360 किलो का एक कछुआ, आप लोग ऐसे ही देख सकते हैं। हमारे चैनल में जुड़े रहिए, आप प्यार आशीर्वाद दुलार दीजिए। आप ऐसे ही देखते रहिए। चलिए गाइस, ये हिरन देखिए कितना काफी पास से देख सकते जंगल हैं। में देखें हम आपको पास आप से दिखा पास रहे से हैं। दिख लीजिए गाइस, हिरन देख देखिए लीजिए कितना आप गाइस, लाइक और शेयर। हिरन का बच्चा भी है उधर, देखिए साइड में, वो देखिए बहुत सारा बच्चे हैं सब। हिरन है। अभी कौन होनी है बच्चा बना सब लोग तो सकना हो दे टाइगर देखना है। चलिए गाइस, फाइनली आगे तक हम लोग बढ़ते हैं। अभी जुड़े बहुत रहिएगा वीडियो शूट गाइस। करना है, थोड़ा थोड़ा आप लोग देखिए आगे। अभी हमारा पूरा वीडियो बाकी है, लाइव स्टार्ट कर रहा हूँ। चलिए गाइस, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। देखिए कितना मोटा मोटा गाइस है, मेरे सामने बहुत पकाती पड़ा है। जब चलिए आपको अंदर मैं दिखाता हूँ। ये हम लोग रियल में दिखाने वाले हैं। आइए आइए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। चलिए चलिए गाइस, हम लोग दिखाते हैं। इधर भी कपड़ा है, देखिए गाइस, इधर भी कपड़ा आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं? देखिए साहब, देखिए देखिए देख रही ब्लॉग में आप बने रहिए, ब्लॉग में आप ब्रो लास्ट तक बने रहिएगा, आपको बहुत मजा आने वाला है। देखिए इधर जब एक देखिए उधर छोटा पौध पेड़ के पास में सांप है, दिखाई दे रहा होगा आपको। अजगर है ना वो, अजगर है, हाँ अजगर है, छोटा है। एक इसके अंदर है, देखिए गाइस एकदम पेड़ के पास में एकदम छोटा सा बैठा है। आओ इधर में देखिए सर गाइस कितना ये देखिए कितना पब्लिक है। देखिए आप सब कितना काफी भीड़ ये देखिए देखने के लिए भाई गजब है यार। ये साला ने मेरे को पका कहाँ गया आ रहा है यार, बता वो भी सोचा इतना दूर से हम लोग यूपी से आए हैं हाँ, भाई, तो क्योंकि थोड़ा पास से आ जाए। वो कहाँ गईरा बना हुआ शीशा का शीशा हाँ सलाइम सामने से लिखा वो देखा वाली से 2-3 लोग मुझे मैं हो रहा हूँ आवा आवा और चेला देखिए गाइस, कौन से बिल्ली है, भाग गई। मछली डल्ले बना कुछ देख ले मौका तो ना कछुआ है बाघ हमारा कछुआ और तो वो गाँव है। को वो आगे चले गए भैया अपन गए
देखते रहिएगा, ऐसे आप लोगों का वीडियो मिलेगा बहुत अच्छा करने वाले हैं। देखते हैं भैया आप बाघ दिखाने वाले हैं ना? हाँ, बाघ दिखाने वाले। चलिए किधर है बाघ? देखते हैं, इधर में होगा, पता करते हैं किसी के पास में कितना पैसे चलिए। अभी पहली बार आए हैं क्या चिड़ियाघर? हाँ, इधर में पहली बार में। अच्छा, किसके लिए आए हैं? पब्लिक के लिए? पब्लिक के लिए आए। वाह, क्या बात है। पता है कि अपना डिप्टी छोड़ दिया अपना, छोड़कर उसके बाद मैं इधर कैसे भी करके थोड़ा इधर उधर से पैसा लेकर मैं सोचा क्यों रहे आप लोग के लिए मैं वीडियो बनाऊं और चलो चिड़ियाघर की देखा आप लोग। क्या बात है सर, आपके जैसे इंसान रहे हैं तो कहीं से दुनिया का एक ताजमहल हम लोग ले सकते हैं क्या सर? चलिए आगे तब मैं दिखाता हूँ आप लोग को। देखिए किधर में बाघ। ऐसे प्यार मोहब्बत बना रहेगा, इंतजार में बेकरार होता रहेगा। जय हिंद, जय भारत, जय जवान जय किसान। अभी बड़का उल्लू लौके जाता कहा? बड़का उल्लू होगा हो। देखो वो बा साला असली नहीं है, लोकल है दादा। तो हाई क्वालिटी का हो। पूछा भैया से, बाघ पूछिए सर, बाघ पूछिए भैया से। बाघ इधर है भैया। अरे अभिनव सर, आप वीडियो में आ नहीं रहे हैं, वीडियो में एकदम हम लोग ध्यान देते रहिए। नहीं, पब्लिक के लिए थोड़ा मेहनत करना पड़ता है ना भाई, थोड़ा जल्दी। अच्छा, ये कितना के रेंज में है चिड़ियाघर? लगभग 4-5 किलोमीटर के रेंज में होगा कि नहीं? ये तो पक्का ही। हम लोग दिन भर घूमेंगे तो बहुत काफी टाइम भी लग जाएगा, बहुत काफी ज्यादा दोस्त जाना भी है ना। बिना खाए पिए आए हैं 6 बजे का, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग घूम रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं कौन सा जानवर है। चलिए गाइस, दूसरा बाघ दिखा रहे हैं। पेपर्स के मेहमान, आई लव यू। आजा। पब्लिक देखा था, नंबरियो देखा दिया भैया। लोगत नहीं होगा, लोगत देखिए आ गया। चलिए देखिए गाइस, कुत्ते सब भोगते रहते वैसे। ये भैया चलिए गाइस, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। देखिए कितना मोटा गाइस है, सामने बहुत पकाती पड़ा है। जब चलिए आपको अंदर में दिखाता हूँ। ये हम लोग रियल में दिखाने वाले हैं। जुड़े रहिए हमारे चैनल से। चलिए गाइस, हम लोग दिखाते हैं। इधर भी कपड़ा है, देखिए गाइस, इधर भी कपड़ा आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं? देखिए सर, देखिए देख रही ब्लॉग में आप बने रहिए, ब्लॉग में ब्रो लास्ट तक बने रहिएगा, आपको बहुत मजा आने वाला है। देखिए इधर जब एक देखिए उधर ये महाराज आप सीधे बनाना चाहिए। लिया कहाँ पे गया? अरे बाप हो कौन सांप हो रही भाई? ये भैया लोगों ने इतना भयंकर सांप देखा, एक को वीडियो हुआ वायरल करे बोलो ना, तो सबको दिखाओ, हमने को पैसा कर दिया क्या भैया? बहुत बढ़िया रहो भाई, बहुत प्रोग्राम सही के, बहुत काफी बहुत बढ़िया। हेमंत का वो लाइट भरल बा। ये मऊसा कहाँ वाला हो? अरे बाप रे बाप, बिगड़ के, अरे बाप रे बाप, अरे माँ कसम असली में हकार ही ऐसा देखते रूंगा खड़ा हो जाता। उठ जा रे भाई, उठ जा रे हमारे वीडियो नहीं उठी पहले बात देखते कुछ। ये देखिए अभिनव भैया हैं, इनके साथ आयुष भाई। देख सकते हैं गाइस, हम लोग अभी सुबह से खाना नहीं खाया था, वीडियो बनाने के चक्कर में अभी हम लोग खाने जा रहे हैं। पैसा नहीं था, पैसा भी फोन करके मैं मंगाया हूँ, तो फिर अब खाना खाने जा रहे हैं गाइस। खाने में क्या नाश्ता वो भी है, काम चलाएंगे अभी तक। देख सकते हैं काफ़ी तेज लगा था, सुबह से खाया नहीं था। ये देखिए दोस्तों, हम लोग काफ़ी टाइम हो गया और वीडियो नहीं बना पाए, क्योंकि हम लोग कॉमेडी वीडियो शूट करने आए थे। और ये हुआ है कॉमेडी वीडियो शूट करने के टाइम पे मेरा फ़ोन तो फूट ही गया, इसलिए
डिस्प्ले लगाने के लिए दिए थे, तो वो टाइम लगा दिए, और टाइम लगा दिए तो हम लोग को टाइम नहीं मिल पाएगा वीडियो शूट करने के लिए। आप लोग से क्षमा चाहते हैं, इसीलिए अगले संडे नेक्स्ट संडे को हम लोग वीडियो शूट करेंगे, कॉमेडी वीडियो शूट करेंगे। और एकदम नर्वस हो गए, मेरा आंसू आ रहा है क्योंकि इतना मेहनत करने के बाद, मतलब 100 किलोमीटर दूर आने के बाद यहाँ पर वीडियो शूट नहीं हो पाया है। और चिड़ियाघर पे गए थे, वहाँ पे अलाउ नहीं था वीडियो शूट करना, इसलिए हम लोग वीडियो शूट नहीं कर पाए हैं। और आप लोगों से क्षमा चाहते हैं, और नेक्स्ट संडे को हम लोग का कॉमेडी वीडियो आप लोग देखिए और लाइक करिए। ये देखिए अभिनव भैया एकदम उदास है, जैसे उदास घर में कोई अगर कोई बात अच्छा हो जाता है वैसे ही ये उदास ऐसे उदास हो गए भैया है, हम लोग दोनों लोग मस्ती मार के आए थे। ये देखिए इनका 800 रुपया नुकसान हुआ है। आरटीसी कंपनी में जॉब करते हैं, इनका 1500 रुपया नुकसान हुआ है। 1500 रुपया 800 रुपया मिला करके कितना हुआ, 2300 रुपया हुआ। और 2300 रुपया नुकसान करके हम लोग वीडियो बनाने आए हैं, और वीडियो बनाने आए हैं तो वीडियो बना नहीं। इसलिए दोस्तों आप लोगों से यही गुजारिश है, वीडियो को लाइक किया जाए, शेयर किया जाए, सब्सक्राइब किया जाए। ये देखिए भैया नर्वस है, नर्वस के मुस्कुराहट इनका लिया दीजिए। और मैं ये विनती करूँगा कि आप लोग से बहुत बहुत धन्यवाद।